गाइस, गर्मी के दिन में मुझे एक पक्षी मिला है। मुझे पता नहीं वो कौन सा पक्षी है। आप देखकर बताइए कि ये कौन सा पक्षी है। मैंने इसको पानी पिलाया और यहीं पर रख दिया हूँ। इसका शक्ल देखिए। ये आपको क्या लगता है ये कौन सा पक्षी है? प्लीज़ कमेंट करके बताइए। इसको पानी पिला के मैं रिलीज़ करूँगा अगर ठीक हो जाए। अब ये उड़ नहीं पा रही है, तो आप ज़रूर बताइए ये कौन सा पक्षी है। मुझे इसकी जानकारी नहीं है।